नमस्कार दोस्तों, सिविल सेंटर चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मैं इंजीनियर शहनवाज अंसारी। आज मैं आपको बताऊंगा कि कंस्ट्रक्शन साइट पर रीइंफोर्समेंट स्टील का फिजिकल चेकिंग कैसे किया जाता है। सबसे पहले हम कंस्ट्रक्शन साइट पर रीइंफोर्समेंट स्टील के लॉट नंबर के बारे में जानेंगे कि यह कैसे चेकिंग किया जाता है। लॉट नंबर चेक करने के लिए रीइंफोर्समेंट यार्ड में जाते हैं और रीइंफोर्समेंट स्टील का लॉट नंबर मैन्युफैक्चरिंग टेस्ट सर्टिफिकेट से मैच करते हैं। यदि मैन्युफैक्चरिंग टेस्ट सर्टिफिकेट का नंबर और लॉट नंबर का नंबर सेम है तो रीइंफोर्समेंट के उस बंडल को एक्सेप्ट करते हैं, अदरवाइज रीइंफोर्समेंट के उस बंडल को रिजेक्ट कर देते हैं। अब हम कंस्ट्रक्शन साइट पर रीइंफोर्समेंट स्टील के स्टैकिंग चेकिंग के बारे में जानेंगे। इंडियन स्टैंडर्ड 4082 के अनुसार रीइंफोर्समेंट स्टील का स्टैकिंग करने के लिए सबसे पहले ग्राउंड लेवल से 150 mm एबव का वुडन बैटन की सपोर्ट से प्लेटफॉर्म बनाते हैं। आफ्टर दैट रीइंफोर्समेंट स्टील को डायमीटर वाइज या लेंथ वाइज अलग अलग स्टील का स्टैकिंग करते हैं। यदि रीइंफोर्समेंट स्टील बताए गए प्रोसीजर के अकॉर्डिंग स्टैक किया गया है तो उस रीइंफोर्समेंट स्टील के स्टोरेज को एक्सेप्ट करेंगे। यदि बताए गए प्रोसीजर के अकॉर्डिंग रीइंफोर्समेंट स्टील का स्टैकिंग नहीं किया गया है तो उस रीइंफोर्समेंट स्टील के स्टोरेज को रिजेक्ट कर देंगे। अब हम कंस्ट्रक्शन साइट पर रीइंफोर्समेंट स्टील के कंडीशन चेकिंग के बारे में जानेंगे। यदि कंस्ट्रक्शन साइट पर स्टील को कवर करके रखा गया है प्रॉपर वे में और वो स्टील कोरोडेड नहीं है तो उस रीइंफोर्समेंट स्टील की क्वालिटी और स्ट्रेंथ अच्छी होगी, तो ऐसे स्टील को एक्सेप्ट करते हैं। बट यदि स्टील कंस्ट्रक्शन साइट पर ओपन एरिया में रखा गया है और उसे प्रॉपर वे में कवर नहीं किया गया है एंड स्टील कोरोडेड है तो उस स्टील की स्ट्रेंथ और क्वालिटी कम होगी और ऐसे रीइंफोर्समेंट स्टील को हम रिजेक्ट कर देते हैं। आगे और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।